Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing very well. So I am back with another unboxing video. So I have this product of Nykaa जिसकी unboxing मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ. तो क्यों ना स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना आपका टाइम वेस्ट किए. So guys, अब मैं इसकी unboxing करने वाली हूँ. तो इसकी unboxing कर लेते हैं. मैंने ये नायका से दो सेटाफिल के ऑर्डर मंगाए हैं जिसकी अनबॉक्सिंग मैं आपके साथ कर रही हूँ. जब भी हम कुछ जब भी हम कुछ ऑनलाइन परचेज करते हैं, खरीदते हैं, तो हमें इसी तरह से कार्टून के बॉक्स में हमें हमारे प्रोडक्ट मिलते हैं और एक साइड से ओपन कर लेते हैं बस इस तरह से. एक और चीज तो ये है इसकी. तो ये तो इसकी वो है डिटेल्स वगैरह. तो पहले हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे. पहले हम अपने इसे चेक करते हैं. तो कुछ इस तरह से ये इसमें दो आए हैं. ये पेपर है, इसे डस्टबिन में फेंकना प्लीज. तो ये दो मैंने मंगाए हैं नायका से, जिनके बारे में अभी हम फुल डिटेल में इसी वीडियो में बात करेंगे. तो सबसे पहले ये जो सेटाफिल है मैं पहली बार यूज़ करने वाली हूँ और मैंने ये कभी नहीं यूज़ किया है और ये मेरा फर्स्ट टाइम ही है ये सेटाफिल प्रोडक्ट यूज़ करना. तो मैंने दो चीज़ें मंगाई हैं सेटाफिल के. एक है क्लींजर और जो सेकंड इज लोशन. ये लोशन है तो ये हमें सर्दियों में काम आएगी. तो हम बात करेंगे, पहले जानते हैं सेटाफिल के ये जेंटल स्किन क्लींजर के बारे में, जो कि है ड्राई टू नॉर्मल सेंसिटिव स्किन. अगर यहाँ पे आपको कुछ दिख रहा हो तो जिस तरह से ये बॉक्स में आया है, तो ये किसी बॉक्स में नहीं आया है, किसी उसमें कवर में, ये ऐसे ही आया है. और इसकी अगर प्राइस की बात करूँ तो इस पे जो प्राइस लिखा है वो है 305 305 ओके. और ये है 44 ml. तो ये है 125 ml की इसकी क्वांटिटी है. 125 ml जो कि प्राइस है 305. और अब बात करेंगे इसकी सेटाफिल डेली एडवांस अल्ट्रा हाइड्रेटिंग लोशन. ये भी ऑल स्किन टाइप के लिए है. और मैंने मैं इसकी बात करूँ कि मैंने ये क्यों ख़रीदा, क्योंकि इसकी एडवाइस बहुत सारे लोगों से अच्छी ही सुनी है और लोगों ने अच्छी एडवाइस दी है कि ये काफ़ी अच्छा है सेटाफिल. इसे कोई भी स्किन टाइप के लोग, कैसे भी स्किन के टाइप के लोग इसे यूज़ कर सकते हैं, चाहे उन्हें फेस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम क्यों ना हो, एक्ने कुछ भी हो, इससे आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे. तब जाके मैंने इसे ऑर्डर किया है. और इसकी बात करूँ तो ये है प्राइस की, एक मिनट. हाँ, तो इसमें जो इसका जो प्राइस दिया हुआ है वो है जो मेंशन है वो है 210. लेकिन जब मैंने इसे ऑर्डर किया था तो ये मुझे मिला है 168 में. ठीक है, ये 30 ग्राम का है. इस पे लिखा है 30G. 30 ग्राम का है ये जो लोशन है, जिसका प्राइस है 168. और जो एक्चुअल प्राइस है वो है 210 एंड जो मुझे जिस प्राइस में मिला है वो प्राइस है 168 फ्रॉम नायका. क्योंकि नायका पर डिस्काउंट वगैरह मिल जाते हैं अगर हम कुछ खरीदते हैं तो. और अगर इसका जो प्राइस बताया था ये है 305. और जब मैंने खरीदा तो इस क्लींजर का तो इसका प्राइस है 244. ठीक है, 244.
सो ये था। और बाकी अगर इसके रिव्यू की बात करूँ तो रिव्यू मैं इसका तभी शेयर कर पाऊँगी जब तक मैं इसे कुछ दिन यूज़ नहीं कर लेती। वैसे तो इसके हर जगह मैंने यूट्यूब पर ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस देखी हैं इसी की, सेटाफिल की, इसके रिव्यूज़ और डिटेल्स। तो इसके रिव्यूज़ तो काफ़ी अच्छे हैं, तो देखते हैं मैं किस तरह, मुझे कैसा इसका रिव्यू मतलब अच्छा मिलता है या नहीं मिलता है, रिज़ल्ट इसके अच्छे मुझे मिलते हैं या फिर नहीं। तो जैसा भी होगा, जो भी होगा, मैं आपके साथ कुछ दिनों बाद, 10-15 दिन बाद इसका रिव्यू ज़रूर से ज़रूर शेयर करूँगी। वैसे तो बोलते हैं कि ये जो है क्लींजर है, इसे हम 3 तरह से यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट, पानी के साथ, या तो नॉर्मली इसे मसाज करके इसे छोड़ सकते हैं। मेकअप रिमूवर के लिए काफ़ी अच्छा है। स्किन पर डस्ट वगैरह है, डर्ट कुछ है, कुछ भी है, तो वो भी आपका इससे बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा, अच्छी तरह से आपका फेस क्लीन कर देगा। तो मैंने इसके अच्छे रिव्यूज़ देखने के बाद ही मैंने इसे ख़रीदा, और सो देखते हैं कि किस तरह से ये मेरे फेस पे वर्क करता है। फिलहाल तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जैसे एक्ने की हो या कुछ अदर प्रॉब्लम हो मुझे मेरे फेस पर, लेकिन मुझे इसे यूज़ करना था क्योंकि ये क्लींजर है। क्लींजर तो हम यूज़ कर ही सकते हैं, और ये है लोशन जिसे हम यूज़ करेंगे सर्दियों के उसमें सीजन में। तो ये है 24 आवर मॉइस्चराइजेशन फॉर डेली यूजेस, नॉन ग्रेसी, नॉन इरिटेटिंग, वॉन्ट क्लॉग पोर्स। सो आप इसे डेली यूजेस में डेली मतलब यूज़ कर सकते हैं इन दोनों को। अगर आप मतलब हफ्ते में ही कुछ दिन करना चाहते हो, जैसे कि कभी आपने मेकअप किया हो और आपको उसके बाद अपना फेस अच्छे से क्लीन करना है, तो आप तब यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज डेली भी आप नाइट को इससे अपना फेस क्लीन करके अपना फेस इससे क्लीन कर सकते हैं। और अदरवाइज मेरा रिव्यू तो मैं तभी इसका दे पाऊँगी जब तक मैं इसे यूज़ नहीं कर सकती, लेकिन मैंने कल थोड़ा सा इसे यूज़ कर लिया था क्योंकि प्रोडक्ट तभी मिला था ना, तो मैं थोड़ा वेट नहीं कर पाई और मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर दी थी और इसे यूज़ भी कर लिया था। सो ये पूरी डिटेल, अगर आपको ये प्रोडक्ट खरीदने हैं तो मैं इनकी जो लिंक है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, तो आप वहाँ पर चेकआउट कर लेना। और शायद उस टाइम अगर खरीदो तो इनके जो प्राइजेस हैं वो थोड़े अप डाउन हो सकते हैं। अदरवाइज जो मैंने जिस प्राइस में लिए हैं वो ये है 244 एंड 168। सो वैसे तो 244 जो इसका ये जो प्राइस है तो मेरे लिए सही है, लेकिन मैंने कुछ और वीडियोस देखे थे जिन पर इनका जो प्राइस था उनके वीडियोस में काफ़ी कम था, वो काफ़ी कम बता रहे थे। किसी ने इसका प्राइस 189 के आसपास बताया था और किसी ने इसका प्राइस भी बहुत कम बताया था। तो क्योंकि डिस्काउंट चलते रहते हैं ऑनलाइन, हम जब भी शॉपिंग करते हैं प्रोडक्ट पर चलते रहते हैं उसके सीज़न के हिसाब से। तो अभी जैसे सर्दी को टाइम है, काफ़ी सर्दियों को टाइम है, तो ज़्यादा भी नहीं है, कुछ है बस कुछ महीने तो है, तो उसके हिसाब से इसीलिए इस पर थोड़ा हमें डिस्काउंट मिल गया। तो 30 ग्राम में 168 मिला है, तो सही है, इतना वो नहीं है। और बाकी अगर इसके इंग्रेडिएंट जो भी हैं इन दोनों की अगर आपको ये जाननी है, पढ़ना है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं सभी चीज़ ऐड कर दूंगी, तो आप वहाँ पर आराम से देख सकते हैं। और अदरवाइज किस लिए यूज़ किया जाता है ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। ये तो ड्राई स्किन है तो उसके लिए यूज़ की जाती है। ये आपके फेस को अच्छे से नरिश रखेगा, आपकी स्किन को ड्राई नहीं होने देगा ये लोशन। और सेटाफिल क्लींजर है, आपके फेस को क्लीन रखेगा, जितनी भी डर्ट इम्प्योरिटीज़ होंगी आपके स्किन पर वो नहीं रहेंगी। इसे यूज़ करने से आपका फेस जो है ग्लो करेगा। सो कहने का मतलब यही है। सो यही थी मेरी अनबॉक्सिंग। और फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो मेरी इंफॉर्मेटिव रही हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करना कि आप इस प्रोडक्ट के कस्टमर हैं या फिर नहीं। तो अगर आप खरीदने की सोच रही हैं तो खरीद लीजिए, अच्छा प्रोडक्ट है। एंड
फिलहाल अगर वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। एंड ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।